हेलो दोस्तों, आज के मेरे मिनी ब्लॉग में आपका स्वागत है। मैं आज फिर से कई न्यू जगह आ गई हूँ। मैं ये एक फेमस पार्क में आई हूँ, उदयपुर के फेमस पार्क में। मैं यहाँ आ भी चुकी हूँ, बट आज हम किसी काम से आए थे तो मैं आ गई वापस यहाँ घूमने। और यहाँ सब नेचुरल है। ये देखो गाँव यहाँ है ना, ये जो आपको सुनाई दे रही है ना, ये बैट की आवाज़ है। बैट चमगादड़ बोलती है इसे, वो हिंदी में चमगादड़ बोलते हैं हिंदी में इसे। और तो हर जगह हरियाली हरियाली है। आपको इधर हरियाली दिख रही है, ये तो पेड़ ही पेड़ है यहाँ। ये देखो यहाँ का व्यू कितना अच्छा है ना, मस्त है। यहाँ ज़्यादातर बैट्स है, तो ये बैट्स है ना उल्टे लटके होते हैं। आपने रात को देखा होगा, ये दिन में है ना सोते और रात को उठते हैं। ये जैसे इनका है ना, दिन में रात हो जाती है इनकी, और रात में इनकी दिन हो जाती है। जामुन भी थे पहले। और क्या है वहाँ ऊपर थे, आपने देखे ना? ओ यहाँ जामुन है। हाँ बहुत सारे पेड़ हैं यहाँ, ये एक साइड अलग अलग टाइप के पेड़ है यहाँ। बहुत हरियाली है यहाँ। यहाँ ये उदयपुर का फेमस जगह है, पार्क है, फेमस पार्क है। हम यहाँ किसी काम से रहते तो सोचा कि यहाँ घूम लेते। ये किसी आवाज़ आई ना, ये ट्रेन की आवाज़ है। यहाँ है ना एक ट्रेन है, मस्त है। यहाँ एक पार्क है, फिर ट्रेन भी है। ये ट्रेन की आवाज़ थी। इधर जंगल है। आगे का व्यू, रास्ता कितना मस्त है, बट गंदा भी है। यहाँ ज़्यादा तो वो देखो बैट्स आपको दिख रहे, ब्लैक दिख रही है आपको, वो बैट्स है। कह रहे हैं, आवाज़ आ रही होगी। हाँ आपको आवाज़ आ रही होगी। और यहाँ मैं आपको बताती हूँ, यहाँ रेल की पटरी भी होगी। ट्रेन भी आने वाली है। ट्रेन की आवाज़ आई, शायद यहाँ ट्रेन आने वाली है। ट्रेन आने वाली है तो मुझे नहीं पता, बस आवाज़ लग रहा है आने वाली। निकल रही है अभी ट्रेन ना मम्मा, ट्रेन निकल रही है। आपने एंजॉय किया था ना ट्रेन में? हाँ आप यहाँ ज़रूर आना, बहुत मज़ा आता है यहाँ, मस्त। वो देखो इधर पार्क भी है, मैं आपको जाके बताती हूँ। यहाँ डस्टबिन भी ऐसे रेडी करके रखे, आप यहाँ ज़रूर आना। ये एकदम डस्टबिन है, पता है। मैं एक बार पिकनिक भी आई हूँ, पता है। तो आज का मेरा इतना सही मिनी ब्लॉग। थैंक यू, नाइस डे।